नमस्कार दर्शक बंधु ओडिया जीवनी चैनल को आपन को स्वागत। आज एही भिडियोटी हेउची नाइटिंगेल ऑफ इंडिया नाम सुपरिचित सरोजिनी नायडू विषय रे। सरोजिनी नायडू हेउछंती समग्र मानव जाति पई आदर्शर प्रतीक। से हेउछंती एकाधारे जणे कवयित्री, स्वाधीनता आंदोलन जणे साहसी नेत्री एवं स्वाधीन भारतर प्रथम महिला राज्यपाल। यह व्यतीत तांकर उच्चकोटीर वक्तृता माध्यम मध्य से समस्तक मन को जिणी पारुथिले। से भारतीय जातीय कांग्रेसर प्रथम महिला अध्यक्ष रूपे 1925 मसीह कानपुर अधिवेशन रे अध्यक्षता करथिले। अनन्य प्रतिभार अधिकारिणी सरोजिनीकर जन्म होइथिला 1879 मसीह फेब्रुआरी 13 तारिख रे हैदराबाद रे एक बंगाली परिवार रे। तांको बापा अघोरनाथ चट्टोपाध्याय जणे वैज्ञानिक थिले एवं तांको मां वरदा सुंदरी जणे कवयित्री थिले। से बंगाली भाषा रे बहुत सुंदर सुंदर कविता रचना करिसेंती। 8 जण भाई भौणीक मध्यरे सरोजिनी नायडू हेउचंती सबुठारु बड़। सरोजिनीकर प्रतिभा पिला दिनरु ही जणा पड़िथिला। से बहु कम बयसरु कविता लेखिबा आरंभ करि देइथिले। आकाश, पक्षी, गछलता आदि को लक्ष्य करी कविता लेखि पकांती। प्रथमरु ही तांको मां तांको एथिपई उत्साहित करंती, किंतु तांको बापा चाहंती कि सरोजिनी वैज्ञानिक किंबा गणितज्ञ हुअंतु। किंतु सरोजिनीकर तो रुचि थाए कविता लेखिबारे। से बहुत सुंदर कविता लेखिबा सहित ताकू बहुत सुंदर स्वर रे गान मध्य करि पारुथिले। तांको बापा तांकू थरे गणित कसिबाकू देइथिले, किंतु से गणित न कसी इंग्राजी भाषा रे लेखिथिले अति सुंदर कविताटिए, जाहाकू देखि तांको बापा आश्चर्य होई गले एवं बहुत खुशी मध्य हेले। कविता लेखारे तांकर रुचि रहिथिला, किंतु से जे पाठ पढ़ारे दुर्बल ताहा नुहे। से जणे बहुत भल शिक्षार्थी मध्य थिले। विभिन्न भाषा जेपरिकी उर्दू, तेलुगु, बंगाली, इंग्राजी भाषा रे तांकर दक्षता रहिथिला। 12 वर्ष बयस रे से मांद्राज यूनिवर्सिटी रु मैट्रिक परीक्षा रे टॉपर होइथिले। सरोजिनीकर कविता को समस्ते प्रशंसा करुथिले। तांको कविता को पढ़ी हैदराबाद रो नवाब मध्य बहुत खुशी होई गले एवं तांको विदेश रे पाठ पढ़िया पई वृत्ति प्रदान करिथिले। तेणु वृत्ति पाई सरोजिनी 16 वर्ष बयस रे लंडन चली गले। सेठारे से प्रथमे किंग्स कॉलेज एवं परे कैम्ब्रिज रो गिटन कॉलेज रे अध्ययन कले। कॉलेज रे पाठ पढ़ुथिबा समय रे तांकर डाक्टर गोविंद राजुलु नायडू सहित साक्षात होइथिला। पाठ पढ़ा सरबा परे से 19 वर्ष बयस रे गोविंद राजुलु नायडू को विवाह करथिले। से अन्य जाति रे विवाह करथिले, जहा कि से समय रे समाज रे एहा को एक बहुत बड़ दोष रूपे विवेचना करा जाउथिला। किंतु सरोजिनीकर बापा तांको समर्थन करथिले। सरोजिनीकर 4टी संतान थिले। तांकर वैवाहिक जीवन अति सुखमय रहिथिला। 1905 मसीह रे जेतेबेले बंग विभाजन हैला, सेतेबेले से बहुत मर्माहत होई पड़िथिले एवं भारत को इंग्रेज मानक कबळरू मुक्त करिवा पई से आगे आसिले। 1916 मसीह रे तांकर महात्मा गांधी सहित साक्षात होइथिला, जा फଳରେ से गांधीजी चिंताधारा द्वारा बहुल भाव में प्रभावित होइथिले। देश को ब्रिटिश मानक कबळरू मुक्त करिवा पई से प्राणपणे लागि पड़िले। विशेषकर नारी समाज को जागृत कराइले। सेतेबेले नारी माने बहुत पछरे रहुथिले। विभिन्न प्रथारे से माने बांधी होई रहुथिले। सरोजिनी सेही नारी जाति को सेमानकर अधिकार विषय बुझाइले एवं घरु बाहरी निजर अधिकार पई मुक्ति संग्राम रे सामिल हेबा को प्रोत्साहन जोगाइथिले, जहा फଳରେ महिला माने घरर चारिकांथ मध्यरु बाहरी स्वाधीनता आंदोलन रे जोग देले। 1925 मसीह भारतीय जातीय कांग्रेसर कानपुर अधिवेशन रे सरोजिनी नायडू अध्यक्षता करथिले एवं से होइथिले भारतीय जातीय कांग्रेसर प्रथम महिला अध्यक्ष। 1930 मसीह रे होइथिबा लवण सत्याग्रह रे मध्य से जोग देइथिले। दांडी यात्रा समय रे जेतेबेले महात्मा गांधी को गिरफ्त करा जाइथिला, सेतेबेले सरोजिनी सत्याग्रही मानकर नेतृत्व नै आंदोलन को चालू रखिथिले। 1947 मसीह भारत स्वाधीनता लाभ कला परे सरोजिनी नायडू हेले स्वाधीन भारतर प्रथम महिला राज्यपाल। से उत्तर प्रदेश राज्यपाल पदवी मंडन करथिले। एहीपरि से जीवन अतिबाहित करी शेषरे 1949 मसीहा मार्च 2 तारिख रे तांको ऑफिस रे कार्य करुथिबा समय रे हृदघात रे तांकर मृत्यु होइथिला। एहा हेउची भारतर बुलबुल सरोजिनी नायडू जीवन कहानी। जो समय रे समाज रे नारी को चारिकांथ मध्य आबद्ध रहिबाकू पड़ुथिला, तांको पाठ पढ़िबाकू दिया जाउ नथिला,
कम बयसरू बाहा कर दि जाउथला, सतीदाह प्रथा प्रचलित थिला। सेहीपरि एक समाज रे सरोजिनी नायडू आगकू बढ़ी जगत रे सुनाम अर्जन करने वास्तव में एक प्रेरणा योग्य। समस्त नारी जाति पई सरोजिनी नायडू होउछंती प्रेरणार उत्स। आमको तांको जीवन रु बहुत किछि शिखिबार अछि। आपनको भिडियोटी भल लागिथिले गोटे लाइक करंतु। एहीपरि भिडियो को देखिया पई चैनल को सब्सक्राइब करंतु। भारतर बुलबुल सरोजिनी नायडू संपर्कित गोटे प्रश्न रही जार उत्तर आपण कमेंट बॉक्स रे कमेंट करी जणांतु। प्रश्नटी हेउछि सरोजिनी नायडू जन्मदिन फेब्रुआरी 13 तारिख को भारत रे केउ दिवस रूपे पालन करा जाए। एहार उत्तर आपण कमेंट करी जणांतु। धन्यवाद।